इस वीडियो में हम नॉइज़ के बारे में देखेंगे। ड्रेन पंप में अगर कोई नॉइज़ आ रही है, आवाज़ आ रही है, उसको चेक करेंगे। डिश वॉशर को लेटाएंगे नीचे की तरफ, जैसे आप देख रहे हैं। बॉटम कवर को खोलेंगे, लॉक्स को हटाते हुए, जैसा आप देख रहे हैं। इसमें फ्लैट साइड से यूज़ कर रहे हैं। इसके नीचे यहाँ पे एक ओवरफ्लो स्विच लगा हुआ है, इसको निकाल लेंगे पहले, क्योंकि ये बॉटम में ही टच है। ये देखिए, बॉटम साइड में ही लगा रहता है, इसको हटाना ज़रूरी है, नहीं तो ये डैमेज हो सकता है खींचने से। ये है इसका पंप है, ड्रेन पंप। इसमें भी लॉक है, आप देख सकते हैं। इसमें लॉक सिस्टम दिया हुआ है। लॉक को हटाने के बाद इसको एंटी क्लॉक घुमा के ये पंप बाहर आ जाता है। ये देखिए, क्लीनिंग करेंगे यहाँ पे, अगर कोई डस्ट वगैरह तो नहीं है, कुछ चीज़ फंसी तो नहीं है। इसके कनेक्टर को निकालेंगे, अगर इसको रिप्लेस करना है हमें। फ़ोटो ले सकते हैं इस टर्मिनल की, क्योंकि वायरिंग जो है आप देख सकते हैं किस तरीके से लगी थी। नया पंप बदलने के लिए आप चेंज करेंगे, वायरिंग को वापस फिक्स करके ड्रेन पंप को वापस लगाएंगे। इसमें लॉक सिस्टम है, इसमें कोई स्क्रू नहीं है, देख सकते हैं आप। लॉक सिस्टम लगा हुआ है, फिट हो गया। मोटर में अगर नॉइज़ आ रही है तो कैसे चेक करेंगे। ये इसका मेन मोटर है। सबसे पहले इसके कनेक्टर्स को निकालेंगे, जो कनेक्टर्स आप देख रहे हैं। वायरिंग का एक फ़ोटो ले सकते हैं, जिससे आपको बाद में लगाने में आसानी रहेगी। ये लॉक सिस्टम है, यहाँ पे ये लॉक है। इस लॉक को यहाँ से हटाएंगे। नीचे की तरफ में भी लॉक है, उसको भी फ्लैट साइड से स्क्रू ड्राइवर से हटाएंगे। और राइट हैंड पे भी, लेफ़्ट हैंड पे भी दिया हुआ है। सभी जगह से लॉक ये देखिए हटेंगे। ब्लैक कलर का आपको दिख रहा होगा, ये देखिए, नीचे से हटाएंगे। उसके बाद यहाँ पे लॉक है, इस लॉक्स को भी आपने हटाना है। दोनों साइड में लॉक लगे हुए हैं। ये देखिए, फ्लैट साइड से हम उसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ पुल करेंगे तो ये लॉक हट जाते हैं, और इसको घुमा के बाहर निकालेंगे। ये देखिए, इसका मोटर जो है ये बाहर आ गया। नया लगाने के लिए वापस वैसे ही फिक्स करेंगे जैसा अभी आपने किया। उसको खोला था हमने। उसके बाद सभी जो इसके सपोर्टिंग जो रबर्स हैं उसको फिट करेंगे वापस। वायरिंग को वापस फिक्स करेंगे, जो भी वायरिंग हमने निकाला था उसको वापस लगाएंगे। एयर इनलेट होज में जो रनिंग नॉइज़ आ रही है उसको कैसे चेक करेंगे। सबसे पहले ये अपर रैक को बाहर निकालेंगे। लेफ्ट हैंड साइड पे इसमें एक डक्ट है, उस डक्ट को खोलेंगे। बैक साइड में आप देखेंगे, जब हम इसको ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं, इधर इनलेट जो है असेंबली लगी हुई है। एयर इनलेट असेंबली जो है, इसके कनेक्टर को चेक करेंगे, और अगर रिप्लेस करना है तो पूरा नया लगेगा, और वापस इसको फिक्स कर देंगे। इसको फिर टाइट कर देंगे, जो इसका नट है उसको टाइट करेंगे। आउटलेट असेंबली में नॉइज़ आ रहा है, अगर एयर आउटलेट असेंबली में नॉइज़ आ रहा है तो उसको चेक करेंगे। बैक साइड में आप देखेंगे राइट हैंड पे भी इसी तरीके का डक्ट है, इसको भी आप रिमूव करेंगे। बॉटम साइड में स्क्रूज लगे हुए हैं, जो आप देख रहे हैं। नीचे की तरफ एक पैनल लगा हुआ है, इसको हटाने के लिए दोनों साइड में स्क्रूज हैं। इसके नीचे भी है, बॉटम में। दोनों साइड के स्क्रूज को खोलेंगे। उसके बाद लॉक हटाएंगे इसके फ्लैट साइड से। दोनों साइड से लॉक्स को हटाना है आपने। ये देखिए, ये लॉक है यहाँ पे, इसको ऊपर की तरफ पुल करके, और पीछे भी है, ये ऊपर उठ जाएगा। तो ये आपने सामने का वो निकालने के बाद इसमें स्क्रूज लगे हुए हैं, प्लेट खोलना है इसका।
ये प्लेट जो है इसका बाहर आ जाएगा। नीचे की तरफ पाइप लगा हुआ है, देखिए पंप के नीचे, इसको देखेंगे। अभी पूरा का पूरा जो इसका आउटलेट है, एयर आउटलेट, उसका कनेक्शन हटाएंगे और ये पूरा का पूरा मॉडल जो है, असेंबली जो है, बाहर आ जाएगा इस तरीके से। नया लगाने के लिए सेम वही रिप्लेस करना है इसको, आउटलेट असेंबली को। इसको आउटलेट असेंबली बोलते हैं। सभी वायरिंग को वापस उसी तरीके से फिक्स करेंगे। पीवीसी होज को वापस लगाएंगे और जो उसका पैनल है उसको फिट करेंगे। उसका सामने की तरफ जो पैनल है उसको फिक्स करेंगे। सर्किट बोर्ड का जो ऊपर कवर होता है, ये वो कवर है, स्क्रू टाइट कर देंगे वापस। नीचे की तरफ जो स्क्रूज खोले हैं उसको भी हम वापस लगाएंगे। उसके बाद उसका जो आउटलेट असेंबली का नट है उसको फिक्स कर देंगे। उसके बाद डोर को बंद कर देंगे। थैंक यू।